कनाडा में रेजाइना प्रांत में देखिए कितनी बर्फबारी हो रही है। आज सुबह से बहुत बर्फ गिर रही है, बहुत। इतनी बर्फ मैंने पिछले 5 महीने में नहीं देखी है जितनी अभी गिर रही है। बहुत ही खतरनाक बर्फबारी हो रही है। कल शाम तक यहाँ पे बिल्कुल बर्फ नहीं थी, सब बर्फ पिघल चुकी थी। ऐसे लग रहा था कि अब गर्मी का सीज़न स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन आज सुबह से बहुत ही ज़्यादा बर्फ गिर रही है और हवा भी बहुत तेज है। सब कारें बर्फ से ढक गई हैं। लेकिन ये देखिए, लोग फिर भी घूम रहे हैं, कुत्ते को वॉक करा रहे हैं, और भाई ने ना तो कैप पहन रखी ना कुछ, फुल ऑन बर्फ के मजे ले रहा है।